क्योंकि आपने बहुत गाइडलाइन दी है युवा पीढ़ी को, तब तक अखाड़ा घोड़ा परेशान ना हो। जनता वाले नहीं बैठेंगे, बुंदेलखंड के हैं। ये नौमानी जी का कहना है, परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, परों को खोल जो जमाना उड़ान देखता है। मिला है हुस्न तो इसकी हिफाजत कर मित्र, संभल के चल सारा जहान देखता है। एक बार तालियों से स्वागत किया जाए नौमानी जी का। और नौमानी जी, इन दोनों पहलवानों को आपको 500 देना है, और ये शिवविलास पहलवान जो अलाउंसर है इसको भी 500 का नोट देना है। एक बार तालियों से स्वागत किया जाए। और सुन लीजिए, हम मानते उसी से है जो दे दे खुशी से, या चोच भरे सागर मा घटे न सागर नीर, और तान दे धन ना घटे, उनकी कुल की रक्षा करे रघुवीर। एक बार बोलिए, ये एक अच्छी कुश्ती है क्योंकि मौसम पहलवान की कुश्ती है, यह मौसम बदलने जा रहा है। आओ आए, आपका स्वागत है मंच में।